नमस्कार दोस्तों, ऐसे 555 की वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आप ऑल ओवर इंडिया से अपना कार स्टीरियो रिपेयर करवा सकते हैं। स्टीरियो रिपेयर करवाने के लिए आप उसे अच्छी तरीके से पैक करें और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा एड्रेस और फ़ोन नंबर है, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं। आज हमारे पास एक कोरियर आया हुआ है। ये कोरियर हमारे पास आया हुआ है असम से। ये देखिए, ये गुड लक कोरियर से हमें भेजा इन्होंने। आप ऐसे ही किसी भी कोरियर से हमें भेज सकते हैं। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। और अगर आपको किसी भी कार स्टूडियो का सामान चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा दूसरा नंबर है, आप वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल थर्माकोल में इन्होंने पैक किया हुआ है। आप भी पैकिंग ऐसे ही करें। ये देखिए, ये एक नॉर्मल स्टीरियो है। आइए चलिए इसको देखते हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम है। नॉर्मल चाइनीज सेट जो है, इसको देखा जाए इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए, ये बिल्कुल ऑन है। आइए इसमें स्पीकर लगाया जाए। ये देखिए, इसमें जो है हमने स्पीकर लगाया हुआ है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं है। चलिए आइए इसे रिपेयर किया जाए। 2000 years later. अब ये सेट देखिए, अब बिल्कुल ओके हो चुका है, जिसमें साउंड नहीं थी। आइए इसमें एंटीना लगाया जाए। चलिए इसमें पेन ड्राइव लगाया जाए। अब ये पेन ड्राइव भी बिल्कुल ओके है। आइए चलिए, हमारे पास ये जो सेट आया हुआ था असम से, इसको पैक किया जाए। ये सेट देखिए पूरा पैक हो चुका है। चलिए इसे डिलीवर किया जाए। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही वीडियो को लाइक और कमेंट करके हमारे हौसले को बढ़ाएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है।